जिन लोगों को मेरा नंबर चाहिए था, लिखो मेरा नंबर 96 94, ऊंचायण में, निचाण में, ढलाण में, फलाण में, ढिमकाण में। करो जल्दी कॉल करो, मैंने फोन हाथ में ही ले रखा है, उठाता हूं सबकी कॉल। कुत्ता पाल लेना, शेर पाल लेना और घोड़ा भी पाल लेना, लेकिन ये वहम कभी मत पालना कि शादी के बाद मजे ही मजे है, तुम्हारी बैंड बज जाएगी बिना बाजे के। भोली भाली बीवियों का सबसे सुंदर डायलॉग। अरे ये पीते नहीं है, दरअसल इनके दोस्त ही नालायक हैं जो इन्हें जबरदस्ती पिला देते हैं, लेकिन उस बेचारी को क्या मालूम कि उनका गंगाधर ही शक्तिमान है। अच्छा, अगर पुरुषों को भी घूंघट कर